हेलो जी, कैसे हैं आप सभी लोग। वेलकम बैक वंस अगेन टू ऑल बोर्ड। मेरा नाम है विदुवीरेश्वर शर्मा। सो भाई, मच अवेटेड ईपीएफओ एसएससी का एग्जाम डेट आ चुका है, स्टेनो का भी एग्जाम डेट आ गया। तो काफी लोग काफी खुश हैं कि काफी टाइम मिल गया है तैयारी करने के लिए। बट अब कहीं एक सवाल सबके मन में आ रहा है कि सर फेज 1 तो हो जाएगा, पर फेज 2 कब होगा। फेज 2 दैट मीन्स टाइपिंग टेस्ट। सो आज के सेशन में हम लोग ये देखेंगे कि जो आपका ईपीएफओ एसएससी का टाइपिंग टेस्ट है उसका फॉर्मेट कैसा होगा, ओके, और वो टेस्ट एक्चुअल में कब करवाया जाएगा। ठीक है, सो बात करते हैं सबसे पहले हमारा जो टाइपिंग टेस्ट है वो कब होगा। अब अगर हम बात करें नोटिफिकेशन की, अगर हमने नोटिफिकेशन ध्यान से पढ़ा होता तो हमें यह चीज क्लियर होती कि टाइपिंग टेस्ट कब होगा। क्योंकि सब लोग क्या बोल रहे हैं कि सर फेज 1 के तुरंत बाद होगा क्या। नहीं, ऐसा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहां पर क्लियरली मेंशन्ड है द कैंडिडेट्स विल बी शॉर्टलिस्टेड फॉर फेज 2। ठीक है, आपका फेज 2 ही तो टाइपिंग है ना, आपका ये फेज 2 ही टाइपिंग है। अब यहां पर बोला है द कैंडिडेट्स विल बी शॉर्टलिस्टेड फॉर फेज 2 इन द रेशियो ऑफ 1:10। दैट मींस अबाउट 10 टाइम्स। अब यहां पर अराउंड हमारी कितनी थी भाई, 2700 कुछ वैकेंसी थी, है ना। तो 27,000 प्लस लोगों को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। अब यार पेपर देते ही तो शॉर्टलिस्ट नहीं कर लोगे, है ना। कम से कम 15 से 20 दिन या मैक्सिमम 1 महीना तो लगना ही लगना है आपका टाइपिंग टेस्ट होने में। सो आई होप जिन स्टूडेंट्स के मन में सवाल था कि टाइपिंग टेस्ट फेज 1 के तुरंत बाद होगा, तो भैया ऐसा नहीं होगा। आपका टाइपिंग टेस्ट होगा जब आपके मार्क्स आ जाएंगे। जो शॉर्टलिस्टेड लोग होंगे सिर्फ उन्हीं को टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। ओके, आई होप दिस इज क्लियर, है ना। तो यहां पर यह बात हो गई, ठीक है। तो सभी के मन का डाउट क्लियर हो गया होगा। टाइपिंग टेस्ट होगा एग्जाम के कभी बाद में, 15 दिन, 20 दिन, 1 महीने बाद। ओके, अब बात करते हैं टाइपिंग टेस्ट में करना क्या है। ठीक है, अब जैसा कि अगर हम प्रोफाइल की बात करें, सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट एसएसए, काम क्या है, डेटा एंट्री का, है ना। अगर हम इसको जर्नलाइज फॉर्म में बात करें, सो कंप्यूटर डेटा एंट्री का आपका काम है। सो करना क्या है भाई, यहां पर आपको कैंडिडेट विल बी रिक्वायर्ड टू अपीयर फॉर स्किल टेस्ट टू असेस द स्पीड एंड एक्यूरेसी ऑफ डेटा एंट्री वर्क। क्योंकि काफी सारा डेटा आपके पास आता जाएगा, अब सिस्टम में उसको एक्यूरेटली आपको एंटर करना है। तो यहां पर आपकी टाइपिंग की स्पीड और एक्यूरेसी को चेक करने के लिए आपका स्किल टेस्ट होगा। ठीक बात है। यहां पर क्या करना है भैया, टाइपिंग स्पीड ऑफ 35 वर्ड्स पर मिनट इन इंग्लिश और 30 वर्ड्स पर मिनट इन हिंदी इन कंप्यूटर। अब इन दोनों की ही टाइपिंग नहीं करनी। जब आप टाइपिंग टेस्ट ओपन करोगे या जब आप अपीयर हो रहे होगे, जैसे एग्जाम में हमारे पास ऑप्शन आता है ना कि चूज हिंदी और इंग्लिश, ऐसे ही यहां भी आपके पास ऑप्शन आएगा कि हिंदी या इंग्लिश किस पर्टिकुलर भाषा में आप टाइपिंग करना चाहते हो। ओके, सो अगर आपने इंग्लिश को चूज किया है सो आपको 35 वर्ड्स पर मिनट स्पीड मेंटेन करनी है, और अगर आपको हिंदी में टाइपिंग करनी है सो आपको 30 वर्ड्स पर मिनट की स्पीड मेंटेन करनी है। ओके, साथ के साथ अब ये 30 वर्ड्स पर मिनट या 35 वर्ड्स पर मिनट या 30 वर्ड्स पर मिनट का एक्चुअली मतलब क्या होता है। सो अगर हम बात करें 35 वर्ड्स पर मिनट की, तो यहां पर 10,500 KDPH मतलब की डिप्रेशन पर आवर। अब ये 10,500 KDP मतलब क्या है, की डिप्रेशन पर आवर का मतलब है कि अगर आपको 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड दिखानी है, इसका मतलब क्या होगा, आपको 10,500 कीज 1 घंटे में प्रेस करने होंगे। ठीक है, तो अगर इस स्पीड को आप मेंटेन करते हो तो ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ 1 मिनट की टाइपिंग देगा और 35 वर्ड काउंट करके आप भाग जाओगे, ऐसा नहीं होगा। आपको 500 वर्ड या 1000 वर्ड तक का पैराग्राफ भी दिया जा सकता है। इसके लिए सभी लोग तैयार रहेंगे। कितना भी बड़ा आपको पैराग्राफ दिया जा सकता है, अगर आप 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड मेंटेन कर रहे हो, इसका मतलब 10,500 की स्ट्रोक्स पर घंटे आप प्रेस कर रहे हो। ठीक है, अगर हम बात करें हमारे हिंदी की टाइपिंग की, तो हिंदी की टाइपिंग में आपको करना है 30 वर्ड पर मिनट, जिसका मतलब होता है 9,000 की डिप्रेशन पर आवर। ठीक है, आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन, राइट। तो इस स्पीड को आपको मेंटेन करना, साथ के साथ ऑन एन एवरेज ऑफ 5 की डिप्रेशन फॉर ईच वर्ड फॉर डेटा एंट्री वर्क। ठीक है, तो ये हमारे पास कहीं ना कहीं स्पीड आपको मेंटेन करनी है। अब
यहां पर पैटर्न कैसा होगा? सो पैटर्न तो अभी हमें नहीं पता, बट एनटीए का एक एग्जाम है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया जेसीए, मतलब सुप्रीम कोर्ट असिस्टेंट। ये एग्जाम भी एनटीए कंडक्ट करवाता है और इसमें भी टाइपिंग टेस्ट होता है। और इसके टाइपिंग टेस्ट का जो फॉर्मेट है वो एज इट इज वैसा ही है जैसा हमारा ईपीएफओ के नोटिफिकेशन में गिवन था। अगर हम यहां पर बात करें तो वहां पर मांगी थी 97% एक्यूरेसी। इसका मतलब अगर आप मान लो अगर 100 वर्ड्स टाइप कर रहे हो, सो आपके 3 ही रॉन्ग हो सकते हैं। ठीक है, अगर आप 100 वर्ड्स लिख रहे हो तो 3 ही आपके रॉन्ग हो सकते हैं, इतनी एक्यूरेसी उन्होंने मांगी थी। साथ के साथ यहां भी स्पीड कितनी थी? 35 वर्ड पर मिनट, जैसा कि 1750 एंड 10 मिनट। अगर आप मल्टीप्लाई कर लोगे तो वही 10,500 आपका निकल के आ जाएगा अल्टीमेटली स्पीड में। अब यहां पर एक और चीज होती है, फुल बैक स्पेस। फुल बैक स्पेस का मतलब आपका अगर एक वर्ड गलत हो गया तो आप उसको बैक स्पेस दबाओगे और पूरा वर्ड चला जाएगा, यानी कि आपको एक एक करके हटाना है। ठीक है, तो भाई ये टाइपिंग का फॉर्मेट रहेगा। अब एक इंपॉर्टेंट चीज जो इस पर्टिकुलर एग्जाम के फॉर्मेट से देखने में समझ में आ रही है कि जो ईपीएफओ का आपका फेज 1 होगा वो तो आप आसानी से क्लियर कर लोगे, बट टाइपिंग कहीं ना कहीं मुश्किल खड़ी करने वाली है, क्योंकि अल्टीमेटली डेटा एंट्री की जॉब है और यू नेवर नो आपको कितना डेटा एक बार में एंटर करने को दे दिया जाए। तो फेज 2 में आपको बहुत ही अच्छे से टेस्ट किया जाएगा टाइपिंग के बेसिस पर। तो भैया अगर टाइपिंग शुरू नहीं की है, अभी भी 40 दिन है एग्जाम में और उसके बाद आई थिंक 1 महीना और होगा, डेली बेसिस पर टाइपिंग करना शुरू करेंगे। टाइपिंग के बहुत सारे आपको ऑनलाइन भी टूल्स मिल जाएंगे, या फिर आप ऑलिव बोर्ड पर भी टाइपिंग अपनी सुधार सकते हो। ठीक है, तो भाई पढ़ाई बहुत हो गई, पढ़ाई हम लोग कर ही रहे हैं, पढ़ाई अल्टीमेटली कर भी लेंगे, बट अगर टाइपिंग में रह गए तो पेपर तो नहीं निकलेगा। तो टाइपिंग पर बहुत ही ज्यादा ध्यान देना है, डेली प्रैक्टिस करनी है और टाइपिंग को बेहतर करना है, क्योंकि अगर यही सेम फॉर्मेट आ गया तो भाई 90% एक्यूरेसी मेंटेन करना हर किसी के लिए उतना आसान नहीं होगा। ठीक है, तो भाई आई होप टाइपिंग टेस्ट के बारे में जो भी मैंने जानकारी आपके साथ शेयर की आप सभी को बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मिली होगी, है ना, और आप सबको इस इंफॉर्मेशन से फायदा जरूर होगा। टाइपिंग टेस्ट या ईपीएफओ एसएससी एग्जाम से रिलेटेड आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, उन सवालों का जवाब मैं जरूर देने की कोशिश करूंगा। ओके, सो विद दैट सेड, थैंक यू एवरीवन फॉर ज्वाइनिंग इन दिस सेशन। मिलते हैं एक और नए सेशन में काफी जल्दी, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर एवरीवन।